तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं आप लोगों को बताता हूँ कि ये दोनों स्पीकर को जो है मैं मेकर बाजार से ऑर्डर किया था। तो ये जो है सीनियर कंपनी के तरफ से आता है। तो इसको जो है मैंने कितने में खरीदा था और इसके साथ और क्या क्या सामान ऑर्डर किया था, अगर आप लोग उसके बारे में जानना चाहते हो तो मैं जो है इसके ऊपर एक पूरा डिटेल्स वीडियो बना के जो है अनबॉक्सिंग का वीडियो बना के यूट्यूब पर अपलोड कर दिया हूँ। तो मैंने जो है उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ और एंड स्क्रीन में भी मैं उसका जो है वीडियो चला दूंगा। आप लोग जो है वैसे क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हो। तो फ्रेंड्स देख सकते हो मैं ये दोनों को जो है डिब्बे से बाहर निकाल देता हूँ और ये दोनों का प्राइस जो है मुझे 199 का पड़ा था। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताता हूँ कि ये जो स्पीकर है डैमेज हो गया था और ये जो है रिटर्न नहीं हुआ और रिप्लेसमेंट भी नहीं हुआ। तो इसका 50% अमाउंट जो है मुझे रिफंड मिल गया है, जो है 99 रुपीज़ जो है रिफंड मिल गया है। तो कोई बात नहीं, इसको हम चलाएंगे। ये जो है सही से वर्क कर रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं कर रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स सबसे पहले मैं यहाँ पर जो है दोनों स्पीकर में जो है वायर को सोल्डरिंग कर लेता हूँ दोनों ही। तो फ्रेंड्स देख सकते हो मैंने जो है ये दोनों स्पीकर में पूरे वायर को सोल्डरिंग कर लिया हूँ। तो चलिए मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखाता हूँ कि मैं इसमें जो है कौन सी बोर्ड का यूज कर रहा हूँ। तो देख सकते हो मैंने जो है TPX 16D2 एम्पलीफायर ऑडियो बोर्ड का यूज कर रहा हूँ। इसका टेस्टिंग का वीडियो भी मैं आप लोगों को मेरे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। तो आप लोग जो है वो ऐसे क्लिक करके ये वीडियो देखने के बाद वो वीडियो देख सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स सबसे पहले मैं आप लोगों को इन सारा का वायरिंग समझा देता हूँ। यहाँ पर जो है मैं और एक चीज यूज कर रहा हूँ जो कि है यहाँ पर ये जो है ब्लूटूथ IC है। ये देख सकते हो एक जो है 7805 का जो है ट्रांजिस्टर है, देख सकते हो यहाँ पर लिखा भी हुआ है। तो ये जो है हमारा क्या करता है कि 12 वोल्ट को ये जो है 5 वोल्ट में कन्वर्ट करता है और यहाँ पर हमारे जो ब्लूटूथ मॉड्यूल को 5 वोल्ट इनपुट देता है। ऐसे जब हम लोग 12 वोल्ट इनपुट देंगे यहाँ से जो है आउटपुट 5 वोल्ट निकलेगा। तो ये जो बीच वाला लेग है ये इसका कॉमन लेग है, यानी कि ये इसका नेगेटिव लेग है। और ये जो फास्ट वाला लेग है ये इसका इनपुट पॉजिटिव है और ये जो लास्ट वाला लेग ये इसका आउटपुट पॉजिटिव है। तो चलिए फ्रेंड्स मैं इन सारा चीज का वायरिंग कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आप लोगों को समझाता हूँ इसका वायरिंग कैसे मैं किया हूँ। तो फ्रेंड्स देख सकते हो मैंने जो है यहाँ पर इसका सारा जो है वायरिंग कर दिया है। तो चलिए मैं आप लोगों को जो है इसका वायरिंग समझा देता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो जो है 12 वोल्ट 5 एम्पीयर का यहाँ पर मैं एक अडाप्टर यूज कर रहा हूँ और यहाँ पर देख सकते हो इसका इनपुट में इसका वायर लगा दिया हूँ। और देख सकते हो यहाँ पर जो है इसका ऑडियो इनपुट में यहाँ पर मैं एक ब्लूटूथ ऑडियो बोर्ड का यूज कर रहा हूँ जो कि ये जो है 5 वोल्ट से चलता है। तो इसके लिए मैं यहाँ पर एक जो है ये बैटरी का यूज कर रहा हूँ जो है लिथियम आयन सेल का। और उसके बाद देख सकते हो यहाँ पर देख सकते हो दोनों स्पीकर को वायर को मैं दोनों स्पीकर में कनेक्ट कर दिया हूँ, हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग जो है इसको पावर देते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि सबसे पहले हम लोग जो है ये ब्लूटूथ ऑडियो बोर्ड को पावर देंगे। चलिए फ्रेंड्स मैं इसको जो है इसके अंदर लगा लेता हूँ, ये जो ब्लूटूथ कार्ड के अंदर। तो फ्रेंड्स देख सकते हो जैसे ही मैं इसको इसके अंदर लगाया हूँ ये देख सकते हो जो है ऑन हो चुका है। अब चलिए हम लोग जो है ये एम्पलीफायर बोर्ड ऑन करते हैं। तो ये जो है ऑन हो चुका है, ये जो है अभी जो है ब्लूटूथ मोड पर है। तो चलिए मैं आप लोगों को बताना चाहूँ कि इसका जो है मोड कितना है। FM mode, AUX mode, Bluetooth mode। तो फ्रेंड्स देख सकते हो ये फिर से ब्लूटूथ मोड पर आ चुका है। तो चलिए मैं यहाँ पर जो है एक मोबाइल की मदद से इसको पेयर कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हो इसका जो है ये जो ब्लूटूथ मॉड्यूल का डिवाइस नेम यहाँ पर आ चुका है BT-H09। तो चलिए मैं इसको पेयर कर लेता हूँ। देख सकते हो ये पेयर हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग जो है यूट्यूब की मदद से एक जो है नॉन कॉपीराइट सॉन्ग को प्ले करते हैं।
तो चलिए मैं यहाँ पर जो है इसका जो लास्ट सॉन्ग है यहाँ पर प्ले करता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हो इसका जो साउंड है पूरा कम है, यहाँ पर देख सकते हो। और ये जो एम्पलीफायर बोर्ड का साउंड है ये पूरा फुल है। तो चलिए मैं यहाँ पर सॉन्ग को प्ले करता हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग जो है इसका साउंड को बढ़ाते हैं और मैं माइक को जो है इसके पास लेता हूँ। तो फ्रेंड्स देख सकते हो ये जो दोनों स्पीकर है पूरा अच्छी तरह से साउंड दे रहा है। और अभी जो है मैं साउंड को फुल नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर जो है रात का टाइम है अभी। तो अभी जो है सब लोग सो रहे हैं, इसलिए मैं साउंड को जो है पूरा फुल नहीं कर सकता हूँ। तो चलिए मैं फिर से और एक सॉन्ग को प्ले करके आप लोगों को दिखाता हूँ। चलिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो है मैं एक हिंदी सॉन्ग को प्ले करता हूँ। तो जो हिंदी सॉन्ग है मैं थोड़ा थोड़ा सा प्ले करूँगा क्योंकि फुल प्ले करूँगा तो जो है कॉपीराइट आ सकता है। तो चलिए मैं यहाँ पर एक जो है हिंदी सॉन्ग को सर्च कर लेता हूँ। सुर में गाना सीखिए बाद I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow सुर में
तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो है मैं एक बास टेस्ट सॉन्ग को सर्च कर लेता हूँ। तो चलिए मैं यहाँ पर एक जो है बास टेस्ट सॉन्ग को प्ले करता हूँ। यहाँ पर जो है मैं शॉर्ट सॉन्ग, तो यहाँ पर जो है मैं शॉर्ट वीडियो चलाऊंगा। इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार। मुझे नहीं पता, मुझे 2 मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। इतना जिला मैं कभी नहीं होऊंगा अपनी पूरी जिंदगी में जितना इसमें जिलाऊं, मुझे चाहिए ही चाहिए। तो लाइक मारो, और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो। वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय।